अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब भाई खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं फिर हाजिर भाई एक नई वीडियो के साथ आप लोगों के सामने। तो भाई आज मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज में मैंने आप लोगों को यूमानी ब्रीड के बच्चे दिखाए थे जो फॉर सेल के थे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो दो बच्चे सोल्ड आउट हो चुके हैं। और सोल्ड आउट कुर्बानी लवर को हुए वकार भाई जो अमेरिका से हैं। और वकार भाई ने कांटेक्ट किया। कांटेक्ट करने के बाद हमने अपनी मोहब्बत दिखाई वकार भाई को, और वकार भाई को दोनों बकरे दे दिए। बकरे देने के बाद और वकार भाई ने अपने भाई को भेज दिया जो उन वकार भाई की फैमिली है कराची से। तो अब इंशाल्लाह से मैं आप लोगों को बकरे दिखाऊंगा। दोनों बकरे दिखाने के बाद लोड होते वक्त भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कमांडो, माशाल्लाह से जो बहुत ही खूबसूरत और प्यारा गोल मटोल सा बच्चा है। माशाल्लाह बच्चा जो है ना हर लिहाज से बहुत ही प्यारा और खूबसूरत बच्चा है। वकार भाई ने बच्चे देखे और बहुत ही पसंद आ गए थे उसको। तो वकार भाई ने कहा कि किसी भी तरह ये बच्चे आपको हमें देने होंगे। हमने कहा क्यों नहीं भाई। तो कमांडो बच्चा तो देख लिया, माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा है हर लिहाज से, और सीना वीना सब कुछ इसी तरह से बच्चे का तैयार भी माशाल्लाह से बहुत। अब मैं आप लोगों को दिखा दूं अबलग बच्चा जो माशाल्लाह अबलग बच्चा भी इसी तरह से है, बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा बच्चा है। इसी तरह से यार बच्चे की मैं जितनी तारीफ करूं बहुत ही कम है, क्योंकि बच्चे में माशाल्लाह से खूबसूरती भी इसी तरह है दोनों बच्चों में। अगर उसकी बात करूं तो वो भी माशाल्लाह से सही खूबसूरत और प्यारा सा गोल मटोल सा बच्चा है। और अगर इसकी तारीफ करूं ये तो माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा बच्चा है। तो मैंने बच्चे तो माशाल्लाह से दिखा देंगे, शायद आप लोगों के बच्चे भी बहुत प्यारे लगे होंगे। तो अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा गाड़ी में लोड होते वक्त बच्चे। और वकार भाई आप जरूर हमारे यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज में देखें कि बच्चे हम लोग लोड करवा रहे हैं आपके भाई को। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपके पास अमानत आपके पास पहुंच जाएगी। तो भाई माशाल्लाह से आप फार्म से बाहर आ गए, गाड़ी फार्म के बाहर खड़ी हुई है। तो सबसे पहले अबलग बच्चा चढ़ाएंगे डिगी में, और उसके बाद फिर कमांडो चढ़ाएंगे। चढ़ाओ भाई अबलग बच्चा, सबसे पहले ख्याल से चढ़ाना है कि पैर वैर ना मुड़ जाए इसका। लिया हुआ अब ये कमांडो बच्चा भी चढ़ाते हैं। तो भाई माशाल्लाह से अबलग बच्चा डाल दिया गाड़ी में। अब कमांडो की बारी आ गई, तो भाई इंशाल्लाह से कमांडो भी डाल देंगे। अबलग बच्चा तो बहुत प्यार से बैठ गया, लेकिन अब इंशाल्लाह से कमांडो भी इसी तरह कोशिश करेंगे प्यार से बैठ जाए। माशाल्लाह से ये भी इसी तरह प्यार से बैठ गया। तो इंशाल्लाह से बच्चे तो माशाल्लाह से दोनों गाड़ी में डल के आप लोगों ने देख लिया। और इंशाल्लाह से उम्मीद है कि खैर खैरियत से वकार भाई के पास पहुंच जाएगा। माशाल्लाह से जो अमेरिका में और उनकी जो फैमिली है कराची से है। तो इंशाल्लाह से उनके जो भाई है वो आए फार्म पे, और बकरे जो है ना दोनों गाड़ी में लोड करके लेके जा रहे हैं। वकार भाई ने ऑनलाइन पेमेंट कर दी वहां से, तो बच्चे हमने यहाँ से भेज दिए उनके पास। इंशाल्लाह अनलोड होते वक्त भी हो सकता है आपको एक छोटी सी शॉर्ट वीडियो दिखा दे। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। और इंशाल्लाह अब आप लोगों के साथ मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। ओके, अल्लाह हाफिज।